वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। नाम है और मेरा टॉप रो का टेस्ट है। बेटा आपसे एक क्वेश्चन हमने पूछना है, आप हमें ये बता दें कि कीबोर्ड किसने बनाया है? क्रिस्टोफर लैथम शोलिस ने। ठीक है बेटा, आप टाइप करना शुरू करें। शाबाश, देखते हैं कि आप हमें क्या परफॉर्मेंस देती हैं। इसको ज़्यादा रीसेट करने की इजाज़त नहीं है, आप गलतियाँ करेक्ट करेंगे। शाबाश। जैसी चलें ठीक है। यस जी 45। यस जी 45। ठीक है बेटा, 45 स्कोर अच्छा है, लेकिन आपके जो है 20 नंबर आपको दिए जा रहे हैं 25 में से। ठीक है, थैंक यू बेटा।